लोग देख रहे हैं। अब हम आप पहुंच चुके हैं अपने खेत में। देखिए जैसे कि हमारे खेत में ट्रैक्टर से पास गिरी हुई है। अभी ये थोड़ी देर बाद दोस्तों हम अपने यूरो 50 ट्रैक्टर से लेवलर करेंगे। और ये जो खाद ऊंचा ऊंचा टीला आप लोग को दिख रहा है किसान भाई दोस्तों, तो इसको हम थोड़ी देर बाद अपने इस पावर ट्रैक यूरो 50 से ही पूरा खेत में बराबर कर देंगे। कहीं भी दोस्तों जैसे देख रहे थे आप लोग, हम अभी लेवलर करने के लिए अपना ट्रैक्टर लेके आए थे खाद को लेवलर करने के लिए। लेवलर कर लिए हैं दोस्तों। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आएगी तो लाइक करना, कमेंट करना और हमारी बेल आइकन वाली बटन दबाना ना भूलना दोस्तों। तब तक मिलते हैं अगली